तो गाइस अगर आप लोग भी पोको X6 5G यूज़ कर रहे हैं और इसके अंदर में आप लोग भाई डॉल्बी एटमॉस को इनेबल करना चाहते हैं तो वो किस तरीके से कर सकते हैं पोको X6 5G के अंदर में। तो इसके लिए सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे स्लाइड करके आना है। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखेंगे बट आपको साउंड एंड वाइब्रेशंस में जाना है। साउंड एंड वाइब्रेशंस में जाने के बाद नीचे स्लाइड करके आना है। यहाँ पर आप लोगों को साउंड इफेक्ट्स का एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। इसके ऊपर में क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट जो है सोमी साउंड होगा, इसके ऊपर में टैप कीजिए। यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस को क्लिक कर दीजिए। तो इस तरीके से आप लोग डॉल्बी एटमॉस साउंड को जो है वो इनेबल कर सकेंगे। आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।